स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का हमारी आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो का टॉपिक है CCRH की टाइपिंग के बैक स्पेस को लेकर। देखिए आप सभी का मल्टीपल टाइम्स कमेंट आ चुका है कि बैक स्पेस अलाउड है या नहीं अलाउड है। इसके ऊपर मैंने डिटेल्ड वीडियो में बोला हुआ है कि बैक स्पेस अलाउड है। एक बार फिर बोल देता हूँ, CCRH की टाइपिंग में LDC की में बैक स्पेस आपका अलाउड है। आप जितनी मर्जी बार चाहे बैक स्पेस दबाइए, बस 10 मिनट के अंदर आपको 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से अपने पूरे वर्ड्स लिखने हैं। जय हिंद। और इस बात की आप टेंशन ना लें, आप अपनी टाइपिंग पर ध्यान दें। और टाइपिंग आपकी स्क्रीन टू स्क्रीन होने वाली है। ऊपर जो लिखा होंगे वर्ड्स वही आपको देख करके नीचे लिखने हैं। जय हिंद।